व्हाट्सअप गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग। और मैं हूं दी डॉट मॉडिफायर और वेलकम बैक टू द चैनल, वेलकम बैक टू द व्लॉग। आज का काम है डेंटिंग पेंटिंग का काम। तो मैं अभी डेंटर के पास तो आ गया हूं, मगर डेंटर नज़र नहीं आ रहा। डेंटर अभी तक आया नहीं है। उसने 10:30 का टाइम दिया था, मगर 11:15 हो गए, अभी तक नहीं आया। तो मैं उसका वेट कर रहा हूँ। और आज के इस व्लॉग में हम हाफ डेंटिंग का काम देखेंगे, क्योंकि काम बहुत लंबा है। और अगर मैं पूरा एक ही वीडियो में डालता हूँ तो उससे मेरी वीडियो भी बहुत लंबी हो जाएगी और ना ही आप लोग को सही से दिखेगा कि क्या हुआ है गाड़ी में। तो इस डेंटिंग पेंटिंग के काम के 2 पार्ट होंगे, पार्ट 1 एंड पार्ट 2। पार्ट 1 आज है। भी इधर डेंटिंग पेंटिंग का काम शुरू हो गया। और वो जो इमरान भाई है डेंटर, तो उसने वीडियो में आने से मना किया।
तो गाइस आज के इस व्लॉग में आप लोग ने देखा कि कोरे का डेंट पेंट का काम हुआ। जैसा कि मैंने पहली वीडियो में कहा था कि सेकंड व्लॉग से ही हम जो है काम शुरू कर देंगे इसकी मॉडिफिकेशन और रिस्टोरेशन का। तो आज हमने आधा जो है डेंट पेंट का काम करा लिया। अब इसमें टाइम इसलिए लगा क्योंकि आपने देखा होगा वीडियो में कि जो डेंटर था उसने बहुत आराम से और अच्छे से सारे डेंट उखाड़े जो कि सूखे डेंट थे। तो इसमें टाइम इसलिए लगा क्योंकि कोरे है ओरिजिनल जेन्युइन कलर की, और जेन्युइन कलर की आपको पता है कि अगर हम इसको रीपेंट करा लेते हैं तो इसकी वैल्यू डाउन हो जाती है। हर गाड़ी की वैल्यू डाउन हो जाती है रीपेंट के बाद। तो हमने सोचा कि इसके जो डेंट हैं, सूखे डेंट हैं, वो हम उठवा के और गाड़ी की पूरी बॉडी को है ना जैसी थी स्टॉक आती है वैसे करा के उसके बाद हम इसको जो है रैप करा लेंगे। और रैप के आजकल शेड्स भी बहुत अच्छे आते हैं और बहुत अच्छी लगती है गाड़ी, और मॉडिफाइड कार्स में रैप बहुत अच्छा लगता है। तो इसको हम रैप कराएंगे, मगर अभी नहीं, जब सारा काम हो जाएगा। क्योंकि जब अभी हम रैप करा लेंगे फिर अगर गाड़ी किसी मैकेनिक के पास खड़ी है या कहीं काम के लिए खड़ी है तो फिर है ना वो रैप ख़राब हो सकता है। जब पूरा काम हो जाएगा उसके बाद सबसे एंड में जाके हम रैप कराएंगे ताकि फिर गाड़ी का कुछ काम बाकी ना हो और रैप का ख्याल हम ज़्यादा रख सकते हैं। तो आज का इस ब्लॉग के लिए इतना ही था। आधा काम हो गया। ये आप लोग ने जो अभी डेंट का काम देखा ये था राइट साइड के दोनों दरवाज़ों और फेंडर का काम, आगे के फेंडर का काम था। और इसके साथ ना डिग्गी का भी एक छोटा सा डेंट पड़ा हुआ था, वो भी इसने सही कर दिया था। तो ये दोनों दरवाजे सही हो गए और लेफ़्ट साइड का काम आप कल देखेंगे। तो मिलते हैं कल के ब्लॉग में।